क्या आपको पता है पानी के अंदर शिप वेल्डिंग करने वाले वर्कर्स की मंथली सैलरी कितनी होती है और आखिर ये लोग पानी के अंदर वेल्डिंग कैसे करते हैं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, नॉर्मल वेल्डिंग तो कहीं पर भी की जा सकती है, लेकिन पानी के अंदर जाकर वेल्डिंग करना बहुत ही खतरनाक काम है, क्योंकि जब किसी शिप का निचला हिस्सा डैमेज हो जाता है तो उसको बाहर निकलकर ठीक करने में काफी ज्यादा खर्चा आता है। इसलिए जहाज को पानी के अंदर ही रिपेयर किया जाता है और पानी में वेल्डिंग करने के लिए डीसी करंट का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे वेल्डिंग करते समय भारी मात्रा में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन गैस निकलती है, जिसकी वजह से वर्कर्स को कुछ नहीं दिखता। यह काम इतना ज्यादा खतरनाक होने की वजह से इसकी सालाना सैलरी 50 लाख तक की होती है।